हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। आज हम देखेंगे सैमसंग M51 मोबाइल में किस तरीके से रिंगटोन सेटिंग किया जाता है। तो चलिए दोस्तों, हम शुरू करते हैं। तो उसके लिए आपको सबसे पहले सेटिंग में जाना पड़ेगा। तो चलिए हम चलते हैं सेटिंग में। सेटिंग में आने के बाद में आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखेगा, साउंड्स एंड वाइब्रेशन। आपको इसमें जाना है। इसमें जाने के बाद में आपको सबसे ऊपर दिखेगा साउंड मोड। ये साउंड में है या नहीं आपको एक बार देख लेना है, चेक करना है। तो उसके बाद में आप यहाँ पर नीचे आएंगे, रिंगटोन। रिंगटोन में आपको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद में यहाँ पर आपको सिम 1 सिम 2 में आपको जिस किसी में अपने हिसाब से आपको रिंगटोन सेटिंग करना है, क्लिक करना है। जैसे कि अभी मैं करूँगा सिम 1 में। सिम 1 करने के बाद में सिम 1 में कंप्लीट एक्शन यूजिंग में आपको साउंड पिकर देखना है, आपके जो मोबाइल में है ऑलरेडी। तो इसमें जो मेरे इसमें जिस तरीके से दिखाया जा रहा है, आपको उसी तरीके से इस पर क्लिक कर देना है एक बार। यहाँ पे क्लिक करने के बाद में जैसे कि अभी ये है, आपके मोबाइल में जो ऑलरेडी इनबिल्ट है वो यहाँ पे रिंगटोन्स दिए गए हैं। अगर आपको अपने हिसाब से अगर कस्टमाइज़ करना है तो यहाँ पे आपको राइट साइड में ऊपर एक प्लस का ऑप्शन दिखेगा, आपको इस पर क्लिक करना है और अपने मोबाइल में आपको जितने भी यहाँ पे रिंगटोन से यहाँ पे दिखाई देंगे, तो आपको इसमें क्लिक करके रिंगटोन से सेट करना है दोस्तों। उसी तरीके से सिम 2 में भी आपको करना है। सिम 2 में जाने के बाद में आपको ये पैकेज सिलेक्ट करना है। उसके बाद में अपने हिसाब से कस्टमाइज करने के लिए ऊपर आपको प्लस का साइन है, आपको इसमें क्लिक करने के बाद में जितने भी आपके मोबाइल में रिंगटोन से आपको यहाँ पर दिखाई देगा, आपको टच करके आपको उसको सिलेक्ट करके आपको रिंगटोन सेट करना है दोस्तों। उसी तरीके से आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन साउंड भी आपको सिम 1 सिम 2 में अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। उसके बाद में आपको तरह तरह की यहाँ पे सेटिंग है, आप यहाँ पर आप देख सकते हैं एक बार। जैसे कि यहाँ पे वॉल्यूम है, वॉल्यूम में आपको कितना रिंगटोन वॉल्यूम चाहिए, मीडियम वॉल्यूम चाहिए, नोटिफिकेशन वॉल्यूम चाहिए आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं दोस्तों। अगर इसके अलावा अगर आपको कुछ हेल्प चाहिए दोस्तों तो आप मुझे कमेंट करिए। तो आज हमने देखा कि किस तरीके से आप इसमें रिंगटोन सेटिंग कर सकते हैं दोस्तों। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक टाटा बाय बाय, अपना ध्यान रखना दोस्तों।